एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, यानी कि 8 बार सीट। अरे तुम्हारे बाप का राज चल रहा क्या? दादा 9 मिला। टेंशन मत ले बा, 400-500 रुपए कमा लिया अपने, 50 एक देके चढ़ा देंगे ना इसको। 7-7, 8 लोग जा रहे। क्या रे, कहाँ जा रहे तुम लोग? पेट्रोल लाने जा रहे साहब। चल चल चल, चल चल जल्दी चल। कहाँ पुलिस स्टेशन जाने का क्या साहब? नहीं, दरअसल मेरी भी गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो गया, मेरे को भी पेट्रोल पंप तक छोड़ दे। हाँ।